यार भाई लोग, उम्मीद है आप सभी लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो यार आप सभी लोगों का जो है सब लोग से एकदम ब्रांड न्यू वीडियो में वेलकम बैक हो गया। तो यार आप सभी टिक्को ना सही हो फिट फाट हो तो यार जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तुम्हारे बाप का नौकर नहीं हूँ यार अभी का ये सीन है कि यार अभी मैं आपको बताता हूँ, रुक जाओ। अभी का ये सीन है कि यार ये मेरा पड़ा हुआ है कंप्यूटर, तो यार इसको मैं करवाने लगा हूँ अपग्रेड। तो बस यार वही लेने जा रहे हैं। तो यार इसको पीसी को उतारते हैं और लेकर चलते हैं इसको अपग्रेड करवाने पर। उससे पहले इसको ऑन करते हैं। एक मिनट यार, ऑन हो जा मेरा भाई, ऑन हो जा, ऑन हो जा, ऑन हो जा। ये ऑन हुए, इसको ये करते हैं भाई जान। ये अपना पीसी है, नेट शेट नहीं आ रहा है। नेट पे नेट नहीं है मेरे ख्याल से। हाँ, नेट क्यों नहीं आता यार? नेट का अपना मसला है, कभी आता ही नहीं है। तो यार इसको रिफ़्रेश करते हैं 2-3 दफ़ा। यहाँ से रिफ़्रेश किया, एक और दफ़ा रिफ़्रेश करते हैं और पहले इसकी देखते हैं हम स्पेक्स पहले क्या है और फिर बाद में देखेंगे। वैसे कुछ ज़्यादा चेंजिंग नहीं करवा रहा, पहले मैं एक दफ़ा करवा चुका हूँ। उसका व्लॉग भी अपलोड है, डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, जाके देख लेना। जो स्पेक्स हैं पहले हैं भाईजान। पहले इसका होम रैम है 8 GB रैम है। डिवाइस ये है, प्रोडक्ट सिस्टम 64 बिट है, नो टच एडिशन 11 प्रो है। और इसमें वो स्टोरेज भी बहुत सारी है भाईजान। अभी जो चल रहा है यार वो बाद में ही आपको पता चलेगा। और फिर उसके बाद जो मज़ा आने वाला है इसमें भाईजान। इसको बैक करते हैं यहाँ से भाईजान, इसको करते हैं शट डाउन भाईजान। इसको शट डाउन किया और वहाँ से पैसा उतारते हैं इसको। तो यार पीसी उतार लिया, बस अब निकलना है। तो उसके लिए यार जल्दी से इसको खोलते हैं। ये देखो आपके भाई ने ड्राइंग की है कितनी मिनूस। अभी एक अच्छी वाली दिखाता हूँ। तो इसको जल्दी से यहाँ लगा लेते हैं। वाले को लगा लिया, इसको बंद करके रख देते हैं। और इस वाले को भी हल्का सा चेक कर लेते हैं अगर है। अच्छा हो जाएगा। इसको यहाँ से बंद, तो यहाँ से ये उठाते हैं, ये वाली घड़ी ले लेते हैं साथ, यहाँ से ये उठा लेते हैं जी। और बस इसको पहनते हुए फिर निकलते हैं। अच्छा जी, तो यार भाई लोग अब जो मैं दिखाने लगा ना भाई, देखने वाली चीज़ है, देखने वाली चीज़ है भाईजान। बहुत ड्राइंग की यार, चेक करनी है, आज चेक करो भाईजान। 1 2 3 भाई ये देखो भाई। यार ये आपके भाई ने खुद बनाई है। नहीं, मैं नहीं मानता। ये यकीन नहीं आ रहा। ये देख लो साइन, देख लो साइड में जो चबलियों वाले साइन मेरे हैं। और ये देखो भाई, ये स्केचिंग मैंने खुद किया है। बताओ कैसी लगी? ये सी है भाईजान, फिट है, फिट है ना? अब बताओ बताओ ये कौन है? कमेंट में बता दो, जल्दी से बताओ। बता दिया मैं, बता देता हूँ चलो आप लोगों को, क्या टेंशन की बात ही नहीं है भाईजान। यार ये है जी साउथ इंडिया का एक्टर है, इसका नाम है भाईजान अल्लू अर्जुन। ज़रा सा मिल रहा होगा, देखो यार आंखें शांखें मिल रही हैं थोड़ी बहुत। ये देखो ये सारा कुछ मिल रहा है। तो बस यार कुछ तो बना लिया, आराम आराम से और अच्छा बनाएंगे। पहले ये मनूस बनाया था, फिर ये बनाई थी, फिर उसके बाद मैंने ये विराट कोहली बनाया है। ये यकीन नहीं आ रहा, साइन शाइन देख लो, इसमें भी मेरी है, इसमें भी। तो यार ये विराट कोहली बनाया और उसके बाद मैंने जम मार के ये तगड़ी चीज़ बनाई है। तो ये 3 चीज़ें बन गई, देखो इम्प्रूवमेंट हुई। वो मनूस, उसके बाद वो अच्छा थोड़ा सा ये बहुत आला। इसके बाद जो नेक्स्ट बनाएंगे वो वीडियो भी आपको साथ दिखाएंगे। तो यार भाई लोग मैं आपको खुद बता देता हूँ कि हम लोग कंप्यूटर देख कर अब गीगा मॉल आ गए। ये इधर देख ना, कल कंप्यूटर दिया था और आज गीगा मॉल आ गए हम लोग। तो यार कल नहीं आज भी दिया था। गलत बोल दिया यार स्क्रिप्ट याद रखा करना, दिमाग ख़राब इंसान। चल कोई नहीं, हम लोग कल भी थे आज भी थे, एक ही बात। सब फिर ये आइसक्रीम तो लव है प्रदीप भाईजान। आज व्लॉग सही बना नहीं पा रहे ज़्यादा, लेकिन बीच में जिधर जिधर जगह मिली उधर बनाते जाएंगे। और देखते हैं कौन कौन सी आइसक्रीम। अभी एक टूटी फ्रूटी लेनी है और एक पिस्ता, लेकिन ये अभी रुक जाना मम्मी, आपको क्या जल्दी पड़ी? बहुत अच्छा, तेरी गिर गई वाह, क्या रेडी किया भाईजान। भाईजान मेरा चेक करो, खाते पिघल जाएगी वरना बहुत गर्मी है। हसन किधर जा रहे हो? किधर जा रहे हो? ओए नाइकी में घुस जाओ, सारे शूज़ उठा ले। ओए इधर आओ, ओए सारी शूज़ उठा ले, मैं तो कहता हूँ। भाई कौन से लेने जा रहा हसन? ले हसन, कौन से लेने हैं?
भाईजान कॉर्न्स भी ले रही हैं, अब ये खाते हैं और ठूंसते हैं और निकलते हैं। फिर एक ब्रांड पे जाना है, वहाँ से देखते हैं कपड़े। नाइक की तो बहुत महंगा उस्ताद जी। इंजन ब्रांड है ब्रो, इंजन ब्रांड। यहाँ घुसते हैं, देखते हैं भाई ये शर्ट लेनी है। देखिए भाई जान क्या तगड़ा सीन है यहाँ पे, कसम है। वो चस्का साचा सा आ गया। चलो बाहर चलो, अंदर चलो वरना धक्के मार के निकालेंगे वो। चलो भाई अब हम खाना खाने लगे क्यों सर। एक चीज़ इसका पिज़्ज़ा तो यार, अभी हम यहाँ बैठ गए हैं खाने को, तो स्पीड में घुमाना पड़ेगा ताकि कोई आए ना बीच में।